पुणी मे मास पुणी बात्यार आभास। बात्या कथा शुणा पर ओडिशा लोकंक मनरे पशिलाणी छनका, कारण पूर्वर मध्य मे मासरे अनेक बार ओडिशा को छुईची बात्या। 2009 रे बात्या आसीथिला और दक्षिण ओडिशा छुई आंध्र जाइथिला। सेहिपरि 2010 रे बात्या लेला ओडिशा उपकूल अतिक्रम करथिला। खाली एतिकी नुहे 2019 रे मे 3 रे फनी, पुरी, खोर्धा और जगतसिंहपुर जिले में तांडव रचिथिला। स्थिति एभली होइथिला सप्ताहरु अधिक समय धरी अंधकार रे थिला राजधानी। विशेष करी फनी, पुरी, बालुखंड रे लैंडफॉल करिथिबा बेले माटी रे लोटी पड़िथिला विद्युत खुंट और लक्ष लक्ष गछ। रास्ताघाट सफा करने सहित विद्युत सरबराह को पुनः कार्यक्षम करने को मासाधिक समय लागिथिला। ठीक सेहीपरि 2020 मे 19 रे उत्तर ओडिशार बालेश्वर चांदबाली मझिरे लैंडफॉल करिथिला बात्या अम्फान। उत्तर ओडिशा रे तांडव रचिबा परे पश्चिम बंग मुहां होइथिला अम्फान। सेहीपरि 2021 मे 26 रे ओडिशा उपकूल दे अतिक्रम करिथिला बात्या यस। जदि यस पश्चिम बंगरे लैंडफॉल करिथिला, मात्र ओडिशा दे अतिक्रम कला बेले प्रबल वर्षा होइथिला। आ एबे पुणी थरे मे मासरे बात्या आसुथवारु एहाकु नै आशंका भितरे उपकूलवासी। तेबे आसंता मे 9 तारिख पाखापाखी बंगोपसागर बात्या सृष्टि होइपारे बोली भारतीय पाणीपाग विभाग डीजी मृत्युंजय महापात्र प्रेसमिट रे सूचना दैछन्ती। पूर्व आकलन अनुसार 6 तारिख पाखापाखी घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रहिछि। घूर्णिबलय 7 रे लघुचाप रूप नब, पर लघुचापटी क्रमे घनीभूत होई 8 रे अवपात रूप नै पारे। अवपातर रूप नहीं क्रमे उत्तर दिग को गति करिबो। यह अधिक घनीभूत होई 9 सुधा बात्या रूप नहीं पारे। तेबे मे मासरे बात्या आसिबार खबर मिलवा परे चिंतारे ओडिशावासी। ब्यूरो रिपोर्ट, जागृति लाइव मीडिया।